Hello kids, this is your mentor Neetu. We are doing Cyber Creators Computer Book by BrainRoot Class 5. So today we are doing Chapter 3, Working with Tables in Word 2021. So let's start. Here in this chapter you will learn about creating a table, entering data in a table. पहले हम टेबल क्रिएट करेंगे, फिर उसमें डेटा कैसे एंटर करना है, देन मॉडिफाइंग अ टेबल, फॉर्मेटिंग अ टेबल, उसको फॉर्मेट कैसे करना है, एंड देन इंसर्टिंग पिक्चर इन अ टेबल. सो वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर. सो बिफोर वी बिगिन दिस, लेबल द फिगर गिवन बिलो. अब इसमें कुछ आपके पास ऑप्शंस हैं, यू कैन फिल अप दिस, लाइक व्हाट इज दिस, दिस इज द सर्च बार. On computer screen you can see, and this is the display screen, and what is this? This is the file. So like this you can complete it. Fine. Now we are doing creating a table. A table is a grid of rows and columns. जैसे हम table बनाते हैं ऐसे हम computer में table create करेंगे. Table actually है क्या? It's a grid of rows and columns. Rows means horizontal line and column means vertical line. The intersection of a column and row is called a cell. जहाँ पे उनका intersection होगा उसको हम बोलते हैं cell. Word provides a variety of ways to create a table. To insert a new table, place the cursor where you want the table to appear and use the following methods. जहाँ पे आपने new table बनाना है वहाँ पे आप cursor को place करेंगे, और there are some methods to create a table. So see what to do. The first one is using table grid. You can use a table grid to create a table by following the steps given below. The first one, click on the table option from the tables group on the insert tab as shown in figure. आपके पास ये फिगर गिवन है, इसमें कहाँ पे हमें इंसर्ट टैब पे क्लिक करना है, जिसमें हमारे पास क्या आ जाएगी, टेबल ऑप्शन. ठीक है, फिर हमें उसको सेलेक्ट करना है. राइट, सो यू विल गेट लाइक दिस स्क्रीन. ओके, देन दिस विल ओपन अ ड्रॉप डाउन मेन्यू दैट कंटेन्स अ ग्रिड. आपको ग्रिड्स दिखाई दे रहे हैं, बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं. Right? Then drag the mouse pointer over the grid to select the number of rows and columns that you want in the table. In figure, there are 3 columns and 2 rows which are selected. फिर हमें क्या करना है, जितने हमें number of rows या number of columns लेने हैं उसके according हमें select कर लेना है. जैसे यहाँ पे इन्होंने 3 into 2 means 3 rows and 2 columns. So like there they have selected 3 columns and 2 rows. 3 columns vertical lines and 2 rows. So 3 columns and 2 rows, 3 into 2 table. Right? So aapke paas ye table ban jayega. Now the second method is using insert table dialog box. You can create a table using the insert table dialog box by following the given steps. The first one, क्लिक ऑन द टेबल ऑप्शन फ्रॉम द टेबल ग्रुप ऑन द इंसर्ट टैब. वही हमने इंसर्ट टैब पे क्लिक करके हमारे पास क्या आ जाएगा, टेबल ऑप्शन. देन क्लिक ऑन द इंसर्ट टेबल ऑप्शन, उसमें एक ऑप्शन आएगी हमारे पास इंसर्ट टेबल ऑप्शन. देन द इंसर्ट टेबल डायलॉग बॉक्स विल ओपन. आपके पास क्या हो जाएगा, ये बॉक्स खुल जाएगा ऑटोमेटिकली, जिसमें क्या गिवन होगा, टेबल साइज, नंबर ऑफ कॉलम्स, नंबर ऑफ रोज. तो आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग जो भी जितने भी नंबर ऑफ कॉलम्स चाहिए, नंबर ऑफ रोज चाहिए, आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं. ओके, देन specify the number of columns and rows in the blank fields of number of columns and number of rows respectively. Click on OK button. As I told you, अपने according आप इसमें fill कर लेंगे, और फिर आप कहाँ पे click कर देंगे, OK पे. Fine. So there are 2 ways, using table grid and using insert table dialog box. Fine.
Now entering data in a table. अब जब table बन जाए तो उसमें data कैसे हमें enter करना है. So place the insertion point in a table cell where you want to enter the data. Okay? जहाँ पे आपने data enter करना है वहाँ पे आपने insertion point को place करना है. To move to the next adjoining cell either press the tab key or the right arrow key. हम एरो कीज की भी हेल्प ले सकते हैं और टैब की भी हेल्प ले सकते हैं. टू मूव टू द प्रीवियस सेल इधर प्रेस द शिफ्ट प्लस टैब की और द लेफ्ट एरो की. अगर हमें लेफ्ट साइड जाना है तो हमें शिफ्ट प्लस टैब को प्रेस करना है या फिर लेफ्ट एरो की को. सो एंटर द डाटा एज शोन इन द टेबल गिवन बिलो. देखो यहाँ पे हमारे पास टेबल गिवन है. यहाँ पे नेम है, कंप्यूटर मार्क्स, इंग्लिश मार्क्स एंड साइंस मार्क्स, राइट. तो यहाँ पे नेम्स हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 सिक्स स्टूडेंट्स, सिक्स चिल्ड्रन ओवर हियर, उनके मार्क्स हैं, राइट. द अप एंड डाउन एरो कीज विल शिफ्ट द कर्सर टू द सेल्स अबव और बिलो द करंट सेल. अप एंड डाउन की हेल्प से, अप एंड डाउन एरो की हेल्प से आप उसमें एंट्री कर सकते हैं. आई होप इट्स क्लियर टू यू. Fine. Now you can select different parts of a table by clicking on the mouse button in the following ways. Parts of a table and action. First is cell. Triple click. Okay. उसके लिए आपको triple click करना पड़ेगा mouse की help से. Then row. Move the mouse pointer to the left of the row margin. When the pointer changes to an arrow, click on the left mouse button. Row के लिए आपको left side में चलना पड़ेगा. Column के लिए place the mouse pointer at the top of the column and click on the left mouse button. इसके लिए आपको top पे जाना पड़ेगा column के और फिर left mouse button को press करना है. Then table, hover the mouse pointer over the table. A four-sided arrow appears on the top left corner of the table. Then click on it to select the entire table. आपको उसको माउस को पूरे टेबल पे रोटेट कर देना है, घुमा देना है, तो आपके four-sided arrow दिखाई देंगे टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे. फिर आप उसको क्लिक करेंगे, वो उस पर क्या हो जाएगा, सिलेक्ट हो जाएगा पूरा का पूरा table. Fine. So hot tip, you can also select the different parts of a table by using the select option in the table group on the layout tab. आपने कोई भी part select करना है layout tab में, table group में select option. Fine. So I hope it's clear to you. जब आप जितना practically करेंगे it would be more clear as I told you earlier also. So now modifying a table. अब किसी टेबल को मॉडिफाई करना है, चेंजेस करना है. आफ्टर एंट्रिंग डाटा इन अ टेबल, जब हमने एंट्री कर दी, यू कैन ऐड मोर डाटा एज नीडेड. यू कैन इंसर्ट रोज, कॉलम्स और सेल्स इन अ टेबल टू एंटर न्यू कॉन्टेंट. अगर आपने मे बी एक रो ऐड करनी है या कॉलम करना है या कोई डाटा एंटर करना है, so what to do, similarly you can delete unwanted rows, columns or cells. ऐसे ही आपने कुछ delete करना है तो आप वो भी कर सकते हैं. आपने कोई unwanted row को delete करना है या column को delete करना है तो आप वो भी easily कर सकते हैं. When you create a table, two more tabs are created which contain all the table tools. जब हम table create करते हैं तो automatically two tabs क्रिएट हो जाती हैं. दीज टैब्स आर टेबल डिजाइन एंड लेआउट. नोट, व्हेन यू क्लिक ऑन द टेबल यू नोटिस अ फोर हेडेड एरो एट द अपर लेफ्ट कॉर्नर. दिस इज यूज्ड टू मूव अ टेबल. इससे टेबल मूव करेगा. अ स्मॉल होलो स्क्वायर एट द बॉटम राइट कॉर्नर ऑफ द टेबल इज यूज्ड टू रीसाइज अ टेबल. एक होलो स्क्वायर आ जाएगा बॉटम राइट कॉर्नर पे जो क्या करेगा, रीसाइज करेगा, मींस टेबल के साइज को चेंज करेगा, इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा. इट्स अप टू यू, जो भी आपने करना है. फाइन. सो नाउ
You can resize a table by using the auto fit option that offers flexibility to automatically resize the column width based on different criteria. To resize the table, follow the steps given below. उसमें एक ऑटो फिट ऑप्शन है जिसमें क्या है, इट ऑफर्स फ्लेक्सीबिलिटी टू ऑटोमेटिकली रीसाइज, जो कॉलम विड्थ के साइज को ऑटोमेटिकली फिट कर देती है, ऑटो फिट ऑप्शन. सो हमें क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं उसके लिए, द फर्स्ट वन, सेलेक्ट द टेबल एंड क्लिक ऑन द लेआउट टैब. हमने टेबल सेलेक्ट किया और लेआउट टैब पे आ गए. सेकेंड में, फ्रॉम द सेल साइज ग्रुप सेलेक्ट द ड्रॉप डाउन एरो ऑफ द ऑटो फिट ऑप्शन. ऑटो फिट ऑप्शन पे गए, कहाँ से, सेल साइज ग्रुप से. तो हमने उसमें जो ड्रॉप डाउन एरो है उसको ओपन किया. इट विल डिस्प्ले द फॉलोइंग थ्री ऑप्शंस. उसमें थ्री ऑप्शंस आएंगी. द फर्स्ट इज ऑटो फिट कॉन्टेंट. इट एडजस्ट द कॉलम विड्थ अकॉर्डिंग टू द डाटा एंटर्ड. वो अपने आप ही कॉलम विड्थ को एडजस्ट कर देते हैं. विच ऑप्शन, ऑटो फिट कॉन्टेंट. देन ऑटो फिट विंडो. सेलेक्टिंग दिस ऑप्शन विल एडजस्ट द टेबल अकॉर्डिंग टू द मार्जिन सेट ऑन अ विंडो. ओके, मार्जिन सेट हो जाता है इसमें ऑटोमेटिकली. देन फिक्स्ड कॉलम विड्थ. द कॉलम विड्थ गेट्स फिक्स्ड एंड द टेक्स्ट इज रैप्ड इन द सेम सेल. जो आपका कॉलम विड्थ है वो फिक्स हो जाएगा और उसमें टेक्स्ट पूरा का पूरा रैप हो जाएगा टेबल में. फाइन. नाउ यू कैन सी ओवर हियर, यहाँ पे आपका सारी ऑप्शंस है, फाइल, होम, इंसर्ट, ड्रॉ, डिज़ाइन, लेआउट, रेफरेंस, मेलिंग्स, लाइक दिस. यहाँ पे टेबल डिज़ाइन में क्या है, ऑटो फिट. जब हमने इसको ड्रैग किया तो हमारे पास थ्री ऑप्शन आ गई, ऑटो फिट कॉन्टेंट्स, ऑटो फिट विंडो, फिक्स्ड कॉलम विड्थ विच आई टोल्ड यू. ओके, नाउ इंसर्टिंग कॉलम्स रोज इन अ टेबल. अब हमें टेबल में कॉलम्स और रोज को इंसर्ट करना है. व्हाइल मेकिंग एंट्रीज इन अ टेबल यू मे वॉन्ट टू ऐड न्यू कॉलम्स और रोज. सपोज आपको कुछ डेटा बाद में याद आता है, मुझे ये भी ऐड करना है, एक रो और भी बनानी है या एक और कॉलम ऐड करना है, देन वॉट टू डू. वर्ड प्रोवाइड्स द फैसिलिटी टू ऐड न्यू कॉलम्स टू द राइट और लेफ्ट ऑफ एनी सेलेक्टेड कॉलम एंड न्यू रोज अबव और बिलो द सेलेक्टेड रो. जो कॉलम है, बिकॉज कॉलम जो है वो वर्टिकल है, तो कॉलम या तो हम लेफ्ट में ऐड कर सकते हैं या फिर हम राइट में ऐड कर सकते हैं अगर हमें कोई न्यू कॉलम इंसर्ट करना है. फाइन. ऐसे जो रोज है वो क्या है, हॉरिजॉन्टल है, तो रोज अगर हमें इंसर्ट करनी है बाद में तो या तो हम ऊपर करेंगे या हम उसको नीचे करेंगे, अप और डाउन, कॉलम लेफ्ट और राइट एंड रो अप और डाउन, अबव और बिलो द सेलेक्टेड रो. आई होप इट्स क्लियर. एक बार आप फिर देखें, अगर आपने सपोज एक कॉलम एग्जिस्ट कर रहा है, हमें एक न्यू कॉलम ऐड करना है, तो उसके हम लेफ्ट या फिर राइट में उसको करेंगे, ठीक है. ऐसे ही अगर हमें किसी रो में कोई रो एग्जिस्ट करती है, उसके साथ हमें कोई रो ऐड करनी है, तो हम उसके ऊपर ऐड कर सकते हैं अबव या फिर हम उसके नीचे बिलो. फाइन. आई होप इट्स क्लियर टू यू. सो सी, टू ऐड अ न्यू कॉलम, अगर हमें एक कॉलम ऐड करना है, देन व्हाट टू डू, सेलेक्ट द कॉलम बाय क्लिकिंग ऑन इट्स टॉप बॉर्डर एडजेसेंट टू विच यू वांट टू इंसर्ट अ न्यू कॉलम. आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने जो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, ये फिगर गिवन है. यहाँ पे देखो बॉक्स गिवन है, यहाँ पे रो है, ये जो ब्लू कलर में है, इसके ऊपर हम अगर रो इंसर्ट कर रहे हैं, इंसर्ट अबव, और अगर इसके नीचे करना है तो इंसर्ट बिलो. ऐसे ये ब्लू कलर्ड कॉलम इज गिवन ओवर हियर, इसके लेफ्ट में करना है तो इंसर्ट लेफ्ट, और इसके राइट में करना है तो इंसर्ट राइट. सो लेट्स सी हाउ टू डू. सेलेक्ट द कॉलम बाय क्लिकिंग ऑन इट्स टॉप बॉर्डर एडजेसेंट टू विच यू वॉन्ट टू इंसर्ट अ
न्यू कॉलम, जो भी हमने जिस कॉलम के साथ हमें न्यू कॉलम ऐड करना है, इंसर्ट करना है, उसको हमने सेलेक्ट किया. नाउ क्लिक ऑन द लेआउट टैब ऑफ द टेबल एंड सेलेक्ट ईदर इंसर्ट लेफ्ट और इंसर्ट राइट ऑप्शन. हम लेआउट टैब पे जाएंगे, उसमें इंसर्ट लेफ्ट या फिर इंसर्ट राइट ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, विच इज़ प्रेजेंट इन द रोज एंड कॉलम ग्रुप. रोज एंड कॉलम ग्रुप में ये ऑप्शन आपके पास होंगी. एन एम्प्टी कॉलम गेट्स इंसर्टेड इन द टेबल एज पर द चूजन ऑप्शन. अगर आपने इंसर्ट लेफ्ट किया है कॉलम के लिए, आप इंसर्ट लेफ्ट या फिर इंसर्ट राइट ही करेंगे, तो जैसे आप चूज करेंगे उसके अकॉर्डिंग कॉलम आपका इंसर्ट हो जाएगा. फाइन. नाउ लाइक हियर दे हैव गिवन अस, अ टेबल इज गिवन अस, एंड हियर वन नेम्स गिवन एंड हिंदी मार्क्स गिवन, हेयर इंग्लिश मार्क्स गिवन, हेयर मैथ्स मार्क्स गिवन. हमने कॉलम इंसर्ट कर दिया कहाँ पर, हिंदी के साथ, यानी इंसर्ट राइट. फाइन. सो नाउ अ न्यू रो कैन बी एडेड इन द फॉलोइंग वे. सेम वे, लेआउट टैब में इंसर्ट ऑप्शन में आपने क्या करना है, इंसर्ट अबव या इंसर्ट बिलो रो एंड कॉलम ग्रुप में. ठीक है, सेम वे क्लिक ऑन द इंसर्ट अबव और इंसर्ट बिलो ऑप्शन इन द रोज एंड कॉलम ग्रुप ऑन द लेआउट टैब ऑफ द टेबल, सेम वे. फाइन, आई होप इट्स क्लियर टू यू. नाउ डिलीटिंग रोज एंड कॉलम. अब सपोज हमें कोई रो या कॉलम नहीं चाहिए, उसको हमें हटाना है, डिलीट करना है, देन वॉट टू डू. टू डिलीट रोज एंड कॉलम्स फॉलो दीज स्टेप्स. द फर्स्ट वन, सेलेक्ट द रो और कॉलम. जो भी हमें डिलीट करना है उसको हमें सेलेक्ट कर लेना है, चाहे वो रो है चाहे वो कॉलम है. सी हेयर, कंप्यूटर स्क्रीन इज गिवन ओवर हेयर. यहाँ पे आपके पास वही फाइल, होम, इंसर्ट ऑप्शंस हैं, जिसमें लास्ट में क्या है, ये लेआउट. इसके नीचे आपको दिखाई देगा डिलीट. ओके. और जब आप इसको ओपन करेंगे तो उसमें काफ़ी सारी ऑप्शन है, डिलीट सेल्स, डिलीट कॉलम, डिलीट रोज, डिलीट टेबल. फाइन. और एक ये टेबल गिवन है आपके पास, ठीक है, जिसमें नेम्स हैं, हिंदी मार्क्स हैं, इंग्लिश मार्क्स हैं एंड मैथ्स है. इट्स क्लियर. लेआउट टैब में, लेआउट यहाँ पर भी है, लेआउट टैब में आपके पास क्या है, डिलीट. और डिलीट जब आप ओपन करेंगे तो उसमें फोर ऑप्शन है, डिलीट सेल्स, डिलीट कॉलम्स, डिलीट रोज एंड डिलीट टेबल. सो सी, क्लिक ऑन द लेआउट टैब ऑफ द टेबल, सेलेक्ट द डिलीट ऑप्शन फ्रॉम द रोज एंड कॉलम ग्रुप. अ लिस्ट ऑफ ऑप्शन अपीयर्स. चूज द डिलीट रोज और डिलीट कॉलम ऑप्शन फ्रॉम द ड्रॉप डाउन मेन्यू. फाइन. जो भी हमें डिलीट करना है उसको सेलेक्ट करके फिर लेआउट टैब में आ जाएंगे, फिर रोज एंड कॉलम ग्रुप पे जाके डिलीट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, उसमें फिर हमारे पास डिलीट रोज या डिलीट कॉलम्स जो भी हमें करना है उस पर आपने सेलेक्ट कर देना है, देन योर वर्क वुड बी फिनिश्ड. नाउ द अदर वे टू डिलीट अ रो और कॉलम इज, अब एक और मेथड है हाउ टू डू दिस. राइट क्लिक ऑन द सिलेक्टेड रो कॉलम दैट यू विश टू डिलीट. आपने उसको राइट क्लिक कर दिया, जिसको भी आपने डिलीट करना है, चाहे वो रो है चाहे वो कॉलम है. नाउ सेलेक्ट द डिलीट सेल्स ऑप्शन फ्रॉम द शॉर्टकट मेन्यू. शॉर्टकट मेन्यू में डिलीट सेल्स ऑप्शन को आपने चूज करना है. देन अ डायलॉग बॉक्स अपीयर, सेलेक्ट द डिलीट एंटायर रो और डिलीट एंटायर कॉलम ऑप्शन. जब आप डिलीट सेल्स ऑप्शन पे सेलेक्ट करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएंगे, ये शिफ्ट सेल्स लेफ्ट, शिफ्ट सेल्स अप, डिलीट एंटायर रो, डिलीट एंटायर कॉलम. ठीक है, तो जो भी आपने करना है उस पर आप क्लिक कर देंगे, देन क्लिक ऑन ओके. फाइन, इट्स क्लियर टू यू. नाउ चेंजिंग कॉलम विड्थ और रो हाइट. सपोज हमें किसी कॉलम की विड्थ को चेंज करना है, उसे कम या ज़्यादा करना है, ऐसे ही रो की हाइट को
ज़्यादा या कम करना है, देन वॉट टू डू, यू कैन रीसाइज अ कॉलम विड्थ ईदर बाई यूजिंग द ऑप्शन अवेलेबल ऑन द ले आउट टैब ऑफ द टेबल और ड्रैगिंग द कॉलम एज लेफ्ट और राइट. टू रीसाइज द कॉलम विड्थ और रो हाइट फॉलो द स्टेप्स गिवन बिलो. हमें क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं? सेलेक्ट द कॉलम हूज विड्थ यू वॉन्ट टू चेंज. जो भी कॉलम है उसको पहले आप सेलेक्ट कर लेंगे. देन द सेकेंड वन, क्लिक ऑन द ले आउट टैब ऑफ द टेबल. ले आउट पर क्लिक किया, देन सेलेक्ट द प्रॉपर्टीज ऑप्शन इन द टेबल ग्रुप. द टेबल प्रॉपर्टीज डायलॉग बॉक्स अपीयर्स. जब आपने टेबल प्रॉपर्टीज पे क्लिक किया तो आपके पास टेबल प्रॉपर्टीज डायलॉग बॉक्स आ जाएगा ऐसे. क्लिक ऑन द कॉलम टैब. ओके, देखो यहाँ पे क्या है, टेबल प्रॉपर्टीज. यहाँ पे टेबल, रो, कॉलम, सेल, ऑल्टर टेक्स्ट. हमने क्या किया, कॉलम टैब पे क्लिक किया तो कॉलम्स के क्या आ जाएंगे, साइज गिवन, प्रेफर्ड विड्थ या मेजर इन, प्रीवियस कॉलम, नेक्स्ट कॉलम. ओके, लाइक दिस. सो सेलेक्ट द प्रेफर्ड विड्थ चेक बॉक्स. इसमें जो प्रेफर्ड हमें विड्थ चेंज करनी है ना, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे, प्रेफर्ड विड्थ. नाउ इंक्रीज और डिक्रीज द कॉलम विड्थ ईदर बाय यूजिंग द स्पिन एरोज और टाइप इन स्पेसिफिक वैल्यूज टू सेट द विड्थ. जो भी आपने विड्थ डालना है, जो भी आपने लिखना है, या तो आप उसको राइट टाइप कर दो या फिर आप ये जो एरोज हैं इनकी हेल्प से सेलेक्ट कर लो. फाइन, देन क्लिक ऑन ओके बटन. सिमिलरली यू कैन चेंज द रो हाइट बाय क्लिकिंग ऑन द रो टैब. अभी हमने कॉलम टैब चूज किया था, अगर हमें रोज में चेंजेस करने हैं तो हम क्या कर देंगे, रो टैब पे क्लिक करेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन आ जाएंगी. फाइन, सो इट्स वेरी ईजी एंड इंटरेस्टिंग, यू कैन डू इट. नाउ स्प्लिटिंग सेल्स मीन्स सेल्स को डिवाइड कर देना, स्प्लिट कर देना. स्प्लिटिंग अ सेल मीन्स डिवाइडिंग द सेलेक्टेड सेल इनटू मल्टीपल सेपरेट सेल्स. टू स्प्लिट अ सेल फॉलो द गिवन स्टेप्स. हमें क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं? द फर्स्ट वन, सेलेक्ट द सेल दैट यू वॉन्ट टू स्प्लिट. जो हमें स्प्लिट करना है जिस सेल को, उसको सेलेक्ट कर लो. देन क्लिक ऑन द ले आउट टैब. ले आउट टैब पे आ जाओ. सेलेक्ट द स्प्लिट सेल्स ऑप्शन इन द मर्ज ग्रुप. द स्प्लिट सेल्स डायलॉग बॉक्स अपीयर्स. उसमें आपको मर्ज ग्रुप दिखाई देगा जिसमें से आपने स्प्लिट सेल्स ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है. तो आपके पास स्प्लिट सेल्स डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा ऑन द स्क्रीन. ठीक है, तो अब आपके पास इसमें क्या है, स्प्लिट सेल्स. इट इज शोइंग क्वेश्चन मार्क, हेयर, क्रॉस, नंबर ऑफ कॉलम्स, नंबर ऑफ रोज, एंड हेयर मर्ज सेल्स बिफोर स्प्लिट, एंड हेयर ओके, हेयर कैंसिल. सो डिफाइन द नंबर ऑफ रोज एंड कॉलम्स इन द रिस्पेक्टिव स्पिन बॉक्सेस इनटू व्हिच यू विश टू स्प्लिट द सेलेक्टेड सेल. आपने क्या करना है, जो भी नंबर ऑफ कॉलम्स है, नंबर ऑफ रोज है, उनको डिफाइन करना है जिसमें आपने स्प्लिटिंग करनी है. देन क्लिक ऑन ओके. फाइन, नाउ मर्जिंग सेल्स. मर्ज मीन्स इकट्ठा कर देना, कलेक्ट कर देना. समटाइम्स डाटा इज स्प्लिट इनटू न्यूमरस सेगमेंट्स ऑफ अ सेल एंड यू वांट टू कंबाइन इट इन अ सिंगल सेल टू गिव इट अ बेटर लुक. स्प्लिट में हम क्या कर रहे हैं, ब्रेक कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं. मर्ज में हम क्या करते हैं, कंबाइन कर देते हैं. सो दिस इज कॉल्ड द मर्जिंग. मर्जिंग द सेल्स प्रोवाइड्स अ वे टू कंसोलिडेट डाटा इन वन सेल. टू मर्ज सेल्स फॉलो द स्टेप्स गिवन बिलो. अब हमें क्या करने हैं इसके लिए, मर्जिंग के लिए. द फर्स्ट वन, सेलेक्ट द सेल्स दैट यू वॉन्ट टू मर्ज. क्लिक ऑन द ले आउट टैब ऑफ द टेबल, सेम एज वी हैव डन इन स्प्लिटिंग. देन सेलेक्ट द मर्ज सेल्स ऑप्शन फ्रॉम द मर्ज ग्रुप. जैसे मर्ज ग्रुप में हमने स्प्लिट सेल ऑप्शन चूज किया था, इसमें हम करेंगे मर्ज सेल्स. राइट, द डेटा गेट्स मर्ज्ड इनटू अ सिंगल सेल. जो भी आपने सेलेक्ट किया था वो क्या हो जाएगा, आपस में मर्ज हो जाएगा. ठीक है, यहाँ पे दे आर शोइंग द कंप्यूटर स्क्रीन. ओके,
here table is given, here layout option is given, और नीचे सारी options हैं, like delete है, insert option है, merge का है, fine, ये merge, जो आपने merge group आपने select करना है, उसमें से, इसमें देखो, इसमें merge cells option है, split cells है, and split table है, three options हैं, okay, तो जो भी हमें use करना है, इस group से हम select कर सकते हैं, fine. For matching a table, अब किसी table की appearance को change करना, look को change करना, formatting controls the overall appearance of a table. After creating a table, you can format the entire table by using the table styles feature. It is an inbuilt facility to change the appearance, color and border of a table. Formatting के लिए हम किसको choose करेंगे? हम use करेंगे table styles feature. ये एक inbuilt facility है कंप्यूटर में जो क्या करती है चेंज द अपेयरेंस कलर एंड बॉर्डर्स ऑफ अ टेबल. हम उसका कलर चेंज कर सकते हैं टेबल का, बॉर्डर चेंज कर सकते हैं, राइट. सो हेयर यू कैन सी ऑन द स्क्रीन देयर इज वन ऑप्शन ओवर हेयर टेबल डिजाइन. ठीक है, तो जब आप टेबल डिजाइन पे जाएंगे तो आपके पास ऐसे डिजाइनिंग आ जाएगी. ओके, यहाँ पर क्या है, हेडर रो, फर्स्ट कॉलम, लास्ट कॉलम, बैंडेड कॉलम, सो देर आर सो मैनी ऑप्शन जो आप बाद में पढ़ेंगे अपनी हायर क्लासेस में. सो टू चेंज द डिज़ाइन ऑफ अ टेबल फॉलो द गिवन स्टेप्स. सेलेक्ट द टेबल दैट यू वॉन्ट टू फॉर्मेट, क्लिक ऑन द टेबल डिज़ाइन टैब. जो आपने टेबल फॉर्मेटिंग करनी है जिसमें, उसको आप सेलेक्ट करेंगे, फिर आप करेंगे क्लिक करेंगे टेबल डिज़ाइन टैब पे, विच आई हैव शोन यू. Now select the desired style from the table style group. जो table style हमारे पास, देखो ये table style group है, इसमें जो भी हमें अच्छा लग रहा है, जो भी हमें change करना है, जिस type में change करना है उसको आप select कर लेंगे, right? So it's very easy and interesting. Now hot tip, you can also get more style option for your table by clicking on the table style drop down arrow. यहाँ पे साइड में हमारे पास एरोज गिवन है, अगर आपको और भी स्टाइल्स और भी डिज़ाइंस देखने हैं तो आप इन पे क्लिक करके देख सकते हैं. फाइन, आई होप इट्स क्लियर टू यू. नाउ वी आर डूइंग अप्लाइंग बॉर्डर्स एंड शेडिंग. यू कैन एनहांस द अपीयरेंस ऑफ अ टेबल बाय अप्लाइंग ए वैरायटी ऑफ बॉर्डर्स एंड शेडिंग स्टाइल्स. टू ऐड बॉर्डर्स एंड शेडिंग फॉलो द गिवन स्टेप्स. अब हमें टेबल का बॉर्डर कंस्ट्रक्ट करना है या उसको शेड करना है, देन व्हाट टू डू. द फर्स्ट वन, सेलेक्ट द एंटायर टेबल एंड क्लिक ऑन द टेबल डिजाइन टैब. हम टेबल डिजाइन टैब पे जाएंगे, देन चेंज द स्टाइल एंड विड्थ ऑफ द न्यू बॉर्डर्स बाय क्लिकिंग ऑन द लाइन स्टाइल एंड लाइन विड्थ ऑप्शंस रिस्पेक्टिवली फ्रॉम द बॉर्डर्स ग्रुप. तो हम बॉर्डर्स ग्रुप पे जाकर उसमें से लाइन स्टाइल या लाइन विड्थ ऑप्शन को क्लिक कर देंगे, या फिर क्लिक ऑन द ड्रॉप डाउन एरो ऑफ द बॉर्डर्स ऑप्शन एंड सेलेक्ट बॉर्डर्स एंड शेडिंग, या फिर हम बॉर्डर्स पे उसके जाकर ड्रॉप डाउन एरो पे सेलेक्ट करके क्लिक करके आपके पास क्या आ जाएगा, बॉर्डर्स एंड शेडिंग. तो बॉर्डर्स एंड शेडिंग पे जब हमने क्लिक किया तो आपके पास ये डायलॉग बॉक्स अपीयर हो जाएगा. Now, choose all option from the borders and shading dialog box. Select the color from the color drop-down menu. यहाँ पे क्या होगा आपके पास, जब आपने borders and shading dialog box आया, उसमें आपने क्लिक किया choose the all option. आपने all option पे क्लिक किया तो आपके पास क्या आ जाएगा, इसमें color option आ जाएगा, color. फाइन, ऐसे ही सेलेक्ट द टेबल ऑप्शन फ्रॉम द अप्लाई टू ड्रॉप डाउन लिस्ट. फिर हमने क्या चूज करना है उसमें, अप्लाई टू, अप्लाई टू यहाँ पर आएगा, इसमें हमने क्या फिल कर दिया, टेबल. आप देख सकते हैं, क्लिक ऑन डायग्राम बिलो और यूज बटन्स टू अप्लाई बॉर्डर्स. ऐसे टेबल अपीयर हो जाएगा जिसपे आपने बॉर्डर्स या शेडिंग करनी है. फाइन,
Then to give color effects to your table, click on the shading tab. आपने क्या करना है, शेडिंग टैब पे क्लिक किया. देन क्लिक ऑन द ड्रॉप डाउन एरो अंडर द फिल सेक्शन. तो उसमें आपके पास फिल सेक्शन आ जाएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो कलर पैलेट गेट्स डिस्प्लेड एंड चूज एनी शेड. देन क्लिक ऑन ओके. फाइन. देन नोटिस द चेंज इन द अपीयरेंस ऑफ दिस टेबल. तो आपकी जो टेबल है उसकी अपीयरेंस टोटली चेंज हो जाएगी. फाइन. जब आप इसको प्रैक्टिकली करेंगे इट वुड बी क्लियर टू यू. ओके. सो नाउ द नेक्स्ट इज इंसर्टिंग पिक्चर इन अ टेबल. यू कैन इंसर्ट अ पिक्चर इन अ टेबल विद द हेल्प ऑफ द फॉलोइंग स्टेप्स. सपोज हमें किसी टेबल में कोई पिक्चर डालनी है, देन वॉट टू डू. क्लिक ऑन द सेल वेयर यू वॉन्ट टू इंसर्ट अ पिक्चर. हमें क्या करना है, उस सेल पे क्लिक करना है जहाँ पे हमें पिक्चर को डालना है. देन क्लिक ऑन द इंसर्ट टैब इन द इलस्ट्रेशन ग्रुप, सेलेक्ट पिक्चर दिस डिवाइस ऑप्शन. हमने क्या किया, इंसर्ट टैब पे क्लिक किया, वहाँ पे इलस्ट्रेशन ग्रुप आएगा जिसमें से हमने पिक्चर को सेलेक्ट कर दिया. द इंसर्ट पिक्चर डायलॉग बॉक्स अपीयर्स. ब्राउज एंड सेलेक्ट द पिक्चर टू बी इंसर्टेड. उसमें पिक्चर्स आ जाएंगी. देन क्लिक ऑन द इंसर्ट बटन. पहले हम पिक्चर सेलेक्ट कर लेंगे और फिर हम इंसर्ट बटन पे क्लिक कर देंगे. द सेलेक्टेड पिक्चर विल बी इंसर्टेड इन द टेबल सेल. तो टेबल में वो जो है पिक्चर इंसर्ट हो जाएंगी, जैसे ये है इमेजेस. फाइन. सो नाउ कंप्यूटर मैनर, ऑलवेज क्लीन योर कंप्यूटर विद ड्राई एंड क्लीन क्लॉथ. Now let us rewind. A table is a grid of rows and columns. It is useful in organizing data in a tabular form. The intersection of a column and row is called a cell. The outfit option offers flexibility to automatically resize the column width based on different criteria. Table style is an inbuilt facility to change the appearance, color and borders of a table. Splitting a cell means dividing the selected cell into multiple separate cells, and combining two or more cells into a single cell is called the merging. Fine, I hope it's clear to you. So go through this chapter. Any problem, then we can discuss it. It is a very interesting chapter. Now check yourself. A part, take the correct option. The first one, the table option is present under the which tab? That is insert tab. The second one, the intersection of a column and row is called a, intersection of row and column is called a cell. Fine. The third one, which of the following combines multiple cells into a single large cells? Merge cells, combining karna. You can find the merge cell option in the layout tab. Okay. Now the next is filling the blanks. The picture option is present on the insert tab. It is present on the insert tab. You can design a table by using dash group, table group of table design tab. The third one, the process of dividing a selected cell into multiple cells is called splitting of a cell. Divide kar dena, split kar dena. Okay. You can automatically resize the table by clicking on the auto fit option based on different criteria. Now, true or false, the C part. The first one, you cannot insert picture in a tab. We can insert. So this is false. Once you create a table, you cannot add more rows into it. We can add. So this is also false. You can format a table using the table style feature. Yes, this is true. You can delete a column by clicking on the delete column option. Yes, this is also true. Now, the next is answer these questions.
The first one, define a table. What is a table? Table is a grid of rows and columns. We can represent information in a form of a table. We can get it more clear. Hame easily information available ho jayegi, achhe se samajh aa jayega ki hum kya represent kar rahe hain. So table is a grid of rows and column, and the intersection of rows and column ko hum kya bolte hain? Cell, right? Now the second one, which option will you choose to insert a new row? Agar aapko कोई नई रो, न्यू रो इंसर्ट करनी है तो आप क्या ऑप्शन यूज़ करेंगे? एज आई टोल्ड यू, रो जो है वो हॉरिजॉन्टल है, तो हम इंसर्ट अबव या फिर इंसर्ट बिलो इन रो एंड ऑप्शन ग्रुप में. ओके, डिफ्रेंशिएट बिटवीन स्प्लिटिंग सेल्स एंड मर्जिंग सेल्स. स्प्लिटिंग मीन्स डिवाइडिंग अ सेल इंटू मल्टीपल सेल्स, और मर्जिंग मीन्स कंबाइनिंग मल्टीपल सेल्स into one cell. Okay, now what do you understand by formatting a table? Formatting a table by using this feature, what we can do? Hum table ko ek nayi look de sakte hain, uska color, appearance change kar sakte hain, usme jo bhi hame shades karne hain, borders dena hai, uska style hum change kar sakte hain. So this is very interesting. Okay, so I hope it's clear to you. So thank you for watching this video. Stay connected with us till the next video. Have a nice day. Take care.